Hello students, welcome to Ganesh Coaching and Commerce Classes. Today we are going to start science. Before proceeding the science, we have to see the syllabus. In previous standard, that is 9th standard, we had total 18 chapters. 9 chapters was part 1 and remaining 9 chapter was part 2. There was only single book, but in 10th standard we have two separate books of science, that is one book for science part 1 and another book for science part 2. In 10th standard we have total 20 chapters, in which 10 chapters will include in part 1 and another 10 chapters will include in part 2. So today we are going to start part 1. First chapter of part 1, that is gravitation. Before proceeding to the gravitation, we have to see some concepts, some terms which we will use in this chapter, that is gravitation. For seeing that terms, we have to consider one example. Here we drawn two horns. First horn is of Ram and second horn is of Shyam. Okay, and consider this is market. Okay, this is Ram home, this is market, and this is Shyam home. Now Ram have to go from his home to Shyam home. Okay, so Ram can go through two ways. Okay, Ram can go directly from his home to Shyam home or by going to market and then Shyam home. Okay, so there are two ways. If Ram goes from his home to market, he travels 300 meter and required time is suppose here 15 minute. And when he goes from market to Shyam, he has to travel 200 meter and required time here is 10 minute. When he travels through second path, that is from his home to Shyam home, here the distance traveled by his is 300 meter. Okay, so here we have to see the different quantities. Okay, first quantity is distance. We have learned about these quantities in the previous standard, that is 9th standard. Okay, so what is distance here? So we define distance as the length of actual path traveled by an object. So here we have to consider first case, that is Ram. Firstly Ram goes from his home to market and then market to Shyam. Okay, Shyam home. So first case agar hum log consider karte hain, so distance usne kitna cover kiya. Distance ka meaning kya, length of actual path. कोई ऑब्जेक्ट जो मोशन में होता है तो उसने एक्चुअल में कितना लेंथ कवर किया, वही क्या होता है, डिस्टेंस. तो हम लोग बस फर्स्ट केस कंसीडर करें तो उस राम के घर से मार्केट का डिस्टेंस कितना था, 300 मीटर. ओके, उसके बाद मार्केट से हो श्याम के घर पे गया, कितना डिस्टेंस, 200 मीटर. सो यहाँ पे डिस्टेंस का वैल्यू कितना आ गया, 500 मीटर. ओके, अगर टाइम यहाँ पे आस किया होगा तो उसको अपने घर से श्याम के घर पे जाने के लिए कितना टाइम लगा, 15 प्लस 10 दैट इज 25 हियर. एंड अनदर टर्म इज दैट इज डिस्प्लेसमेंट. डिस्प्लेसमेंट को हम लोग ने डिफाइन किया था, कैसे किया था, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन. ओके, सो हियर इनिशियल पोजीशन क्या है, राम का घर. फाइनल पोजीशन क्या है, श्याम का घर. तो इन दोनों घर के बीच में सबसे छोटा डिस्टेंस कौन सा है, दैट इज स्ट्रेट डिस्टेंस. हाउ मच मीटर, इट इज 300 मीटर. सो यहां हम लोग ने क्या कंक्लूड किया कि जो डिस्टेंस है वो कितना आया, 500 मीटर. डिस्प्लेसमेंट कितना आया, 300 मीटर. क्यों, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट इज द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन. अगर हम स्पीड देखें, सो स्पीड का फॉर्मूला क्या था, डिस्टेंस अपॉन टाइम. मींस क्या, कोई भी ऑब्जेक्ट अपने मोशन में, ओके, ड्यूरिंग इट्स मोशन
how much distance covered in how much time. Okay, this is called as speed. इसका मतलब क्या, कोई ऑब्जेक्ट कितना डिस्टेंस कितने टाइम में कवर करता है. सो यहां पे स्पीड का फॉर्मूला था डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम. सो डिस्टेंस कितना है यहां पे 500 मीटर एंड टाइम कितना था यहां पे 15 प्लस 10 दैट इज 25. सो 25 मिनट. ओके सो हियर 25 एंड व्हेन वी कट वी गेट हियर 20. सो स्पीड क्या है 20 मीटर पर मिनट. ओके सो इसका मतलब क्या, एक मिनट में जो राम है 20 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है. उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक था वेलोसिटी. हम लोग ने देखा था 9th स्टैंडर्ड में प्रीवियस स्टैंडर्ड में स्पीड और वेलोसिटी में क्या डिफरेंस होता है. केवल एक चीज का, स्पीड डायरेक्शन को कैरी नहीं करता है लेकिन जो वेलोसिटी है डायरेक्शन को कैरी करता है. ओके जिसके वजह से हम लोग ने वहां पे डिवाइड किया था दैट इज स्पीड इज स्केलर एंड वेलोसिटी इज वेक्टर क्वांटिटी. ओके स्पीड के केस में हम लोग ने लिया था डिस्टेंस अपॉन टाइम. वेलोसिटी के केस में क्या था फॉर्मूला, डिस्प्लेसमेंट डिवाइडेड बाय टाइम. सो अब बताओ यहां पे डिस्प्लेसमेंट कितना है 300 मीटर. बिकॉज डिस्प्लेसमेंट इज द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन. टाइम टाइम सेम है जो उसका उसने यहां पे ट्रेवल किया था 15 प्लस 10 दैट इज 25 मिनट. ओके सो व्हेन वी डिवाइड इट वी गेट हियर 12 मीटर पर मिनट. इसका मतलब क्या है कि जो वेलोसिटी है उसकी कितनी है 12 मीटर पर मिनट. मींस क्या, हर एक मिनट में 12 मीटर का डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करता है. ओके स्पीड की बात करें तो स्पीड कितनी है और 20 मीटर पर मिनट, हर एक मिनट में 20 मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करता है. सो यहां पे स्पीड का वैल्यू डिफरेंट आया, वेलोसिटी का वैल्यू डिफरेंट आया. किस चीज की वजह से, केवल एक ही चीज क्या थी हो, डायरेक्शन. ओके सो यहां से हम लोग को एक चीज कंक्लूड करना है दैट इज वेलोसिटी विल बी इक्वल टू एंड वेलोसिटी इज लेस देन इक्वल टू स्पीड. ओके वैल्यू ऑफ वेलोसिटी इज लेस देन इक्वल टू स्पीड. इसका मीनिंग क्या, जो वेलोसिटी है हमेशा स्पीड से छोटा होगा या तो उसके बराबर होगा. ओके इस केस में वेलोसिटी का वैल्यू स्पीड से छोटा है. बराबर कब होगा, अगर हम लोग कंसीडर करते हैं राम सेकेंड पाथ से गया होता दैट इज डायरेक्ट अपने होम से श्याम के होम. सो उसको कितना डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ता 300 मीटर. यही डिस्टेंस क्या बन जाएगा, डिस्प्लेसमेंट. ओके जब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम, सो यहां पे हम लोग डिस्प्लेसमेंट की जगह पे लिख सकते हैं डिस्टेंस बाय टाइम. सो सेम हो गया स्पीड और वेलोसिटी. सो एक चीज हम लोग को यहां पे रिमेंबर करना है दैट इज when the motion of an object is happening along a straight line. Okay, when motion of an object is happening along a straight line then velocity will equal to the speed. Okay, so yahan pe and uske baad hum log ne dekha tha acceleration. So acceleration ko hum log ne yahan pe kaise define kiya tha, और स्पीड को लिखा था डिस्टेंस बाय टाइम, वेलोसिटी को लिखा था डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, वैसे एक्सीलरेशन को लिखा था वेलोसिटी बाय टाइम. हम लोगों ने डिफाइन किया था वहां पे एक्सीलरेशन को, चेंज इन वेलोसिटी विथ रिस्पेक्ट टू टाइम ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज कॉल्ड एज एक्सीलरेशन. हम लोगों ने यहाँ पे हर एक क्वांटिटी के दो दो तीन तीन डेफिनेशन देखे थे. अगर स्पीड की बात करें तो चेंज इन डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम, चेंज इन डिस्प्लेसमेंट डिवाइडेड बाय टाइम, और हाउ कैन बी डिफाइन इन अ सिंपल वे दैट इज रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्टेंस इज कॉल्ड एज स्पीड, रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट इज कॉल्ड एज वेलोसिटी, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी इज कॉल्ड एज एक्सीलरेशन. ओके रेट ऑफ चेंज का मीनिंग क्या था वहां पे, डिवाइडेड बाय टाइम. सो एक्सीलरेशन की अगर हम लोग बात करें सो वेलोसिटी डिवाइडेड बाय टाइम, वेलोसिटी कितना है 12 मीटर पर मिनट एंड व्हेन इट विल बी डिवाइडेड बाय टाइम, डिवाइड टाइम इज हाउ मच 25 मिनट. ओके सो हियर वी आर गेटिंग द वैल्यू दैट इज
12 by 25 meter per minute square. Okay, so acceleration का value a है. अब हम लोग अपने चैप्टर पे आते हैं, दैट इज ग्रेविटेशन. जब ग्रेविटेशन चैप्टर में वहां पे कुछ क्वेश्चंस है, सबसे पहले उसको देख लेते हैं. सबसे फर्स्ट क्वेश्चन वहां पे, कैन यू रिकॉल में व्हाट आर द इफेक्ट ऑफ फोर्स एक्टिंग ऑन एन ऑब्जेक्ट. जब किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स एक्ट होता है तो उस ऑब्जेक्ट में क्या क्या इफेक्ट होते हैं कंसीडर करना है. एक ऑब्जेक्ट है जिसके ऊपर फोर्स एफ एक्ट हो रहा है. ओके, सो इस ऑब्जेक्ट के अंदर क्या क्या चेंज होंगे, इस ऑब्जेक्ट के अंदर क्या क्या इफेक्ट होगा. जब भी फोर्स आएगा तो हमेशा हम लोग को एक चीज याद रखना है कि जब फोर्स किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर एक्ट होता है तो ऑब्जेक्ट के अंदर एक्सीलरेशन प्रोड्यूस होगा. ओके, क्या प्रोड्यूस होगा, एक्सीलरेशन. अब एक्सीलरेशन कैसा होगा, ये डिपेंड करेगा कि इस ऑब्जेक्ट का स्टेट ऑफ मोशन क्या है. अगर ये ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो इसके अंदर एक्सीलरेशन प्रोड्यूस होगा. कौन सा एक्सीलरेशन, पॉजिटिव एक्सीलरेशन. मींस क्या, ये मोशन में आ जाएगा. अगर रेस्ट में होगा तो मोशन में आ जाएगा, अगर मोशन में है तब रेस्ट में आ जाएगा. ऐसा क्या नहीं, अगर मोशन में है ओके, तो यहाँ पे कंडीशंस बनते हैं. ओके, इफ एंड इफ दिस इज दिस ऑब्जेक्ट इज इन मोशन, ओके, एंड वी आर अप्लाइंग अ फोर्स इन ऑन दैट ऑब्जेक्ट. ओके, सो इट डिपेंड्स कि कौन से डायरेक्शन से हम लोग फोर्स अप्लाई करें. कंसीडर करो कि इस ऑब्जेक्ट ए वाले डायरेक्शन में मूव कर रहा है, मींस क्या, इसका डायरेक्शन इधर है मोशन का. ओके, अगर हम लोग फोर्स लगाएंगे इसी डायरेक्शन में, सो हियर जो इसकी स्पीड वेलोसिटी है वो क्या होगी, इंक्रीज होगी. क्यों इंक्रीज होगी, क्योंकि वो उसी डायरेक्शन में मूव कर रहा था, हम लोग ने उसी डायरेक्शन में फोर्स लगाया. सो इसकी स्पीड या वेलोसिटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज होगी. ओके, बिकॉज ऑफ द सेम डायरेक्शन, इन द सेम डायरेक्शन वी अप्लाइड फोर्स. बट व्हेन वी आर अप्लाइंग फोर्स इन द अपोजिट डायरेक्शन, ओके, जो ए ऑब्जेक्ट है ए इस डायरेक्शन में मूव कर रहा था, हम लोग ने फोर्स इस डायरेक्शन में अप्लाई किया. सो अब इसकी स्पीड इंक्रीज होने वाली है, नो, क्या होगी, डिक्रीज होगी. अब ये कितना डिक्रीज होगी वो डिपेंड करेगा कि हम लोग ने कितना फोर्स लगाया है. ओके, सो ऑब्वियस है कि जब कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है उसके अपोजिट डायरेक्शन में हम लोग फोर्स अप्लाई करेंगे तो उस ऑब्जेक्ट की जो स्पीड और वेलोसिटी है वो क्या होगी, डिक्रीज होगी. ओके, सो यहाँ पे हम लोग ने थ्री टाइप्स देखे थे एक्सीलरेशन के, पॉजिटिव, नेगेटिव एंड जीरो एक्सीलरेशन. पॉजिटिव एक्सीलरेशन कब होता है, जब वेलोसिटी इंक्रीज होती है. ओके, मींस जब स्पीड बढ़ेगी किसी भी ऑब्जेक्ट की तब वहां पे पॉजिटिव एक्सीलरेशन. नेगेटिव एक्सीलरेशन का मीनिंग क्या, वेलोसिटी जब डिक्रीज होती है, स्पीड जब डिक्रीज होती है तो वहां पे नेगेटिव एक्सीलरेशन आता है. जीरो एक्सीलरेशन का मीनिंग क्या, जीरो एक्सीलरेशन दो केस में आते हैं. जब वो ऑब्जेक्ट रेस्ट में होगा, रेस्ट में है मूव ही नहीं कर रहा है तो क्या हो गया, जीरो एक्सीलरेशन. ओके, सो अब दूसरा केस कौन सा है, जब वो ऑब्जेक्ट सेम स्पीड में कॉन्स्टेंट स्पीड में है तब भी जो एक्सीलरेशन उसके अंदर होगा वो कौन सा होगा, जीरो एक्सीलरेशन. ओके, सो यहां हम लोग ने टर्म्स देखे जो हम लोग इस चैप्टर के अंदर यूज करने वाले हैं, दैट इज डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, स्पीड, वेलोसिटी एंड एक्सीलरेशन. नाउ कम टू द टॉपिक, दैट इज ग्रेविटेशन. सो ग्रेविटेशन चालू करने से पहले हम लोग को उसकी हिस्ट्री देखनी है. सो हिस्ट्री में हम लोग को 4 centuries बिफोर जाना होगा. ओके, बिफोर 4 centuries एक पर्सन था जो एप्पल ट्री के नीचे स्टडी कर रहा था. उस पर्सन को हम लोग जानते हैं कौन है, सर आइजक न्यूटन. सो सडनली उस ट्री में से एक एप्पल उनके हेड के ऊपर फॉल होता है. सो वहां पे वो सोचते हैं कि वो जो एप्पल है वो डायरेक्टली मेरे सर के ऊपर क्यों गिरा, आजू बाजू में क्यों नहीं गिरा, लेफ्ट में क्यों नहीं गया, राइट में क्यों नहीं गया, ऊपर क्यों नहीं गया और इधर क्यों नहीं गया. तो उन्होंने ऐसा थिंकिंग किया. सो उसके बाद उन्होंने और एक्सपेरिमेंट किया, उन्होंने चौक को फेंका तभी भी वो ऊपर गया नीचे आया, इस कपड़े को फेंका तभी भी ऊपर गया नीचे आया, जो भी चीज को ऊपर फेंक रहे नीचे आ रहा है, जो भी चीज को ऊपर फेंक रहे नीचे आ रहा है. तो वहां से उन्होंने एक चीज कंक्लूड किया, दैट एवरी ऑब्जेक्ट इज अट्रैक्टेड बाय अर्थ सरफेस. ओके, सो बाद में उन्होंने उसके ऊपर थियरी बनाई, दैट इज नोन एज ग्रेविटेशन. सो जब
अगर हम लोग बात करें उस एप्पल की जो फॉल हुआ, ओके, सो वहां पे उसने अपना स्टेट चेंज किया। सो हम लोग ने नाइन्थ स्टैंडर्ड में देखा था कि कोई भी ऑब्जेक्ट अपना स्टेट कब चेंज करेगा, जब उसके ऊपर फोर्स लगेगा। सो उसके ऊपर फोर्स लग रहा है, दैट इज एफ। ओके, हम लोग ने फोर्स का फॉर्मूला देखा था, क्या था, एम ए मास इनटू एक्सीलरेशन। तो मास ऑफ एप्पल हम लोग कंसीडर कर रहे हैं एम वन और एक्सीलरेशन ए। अब यहाँ पे बताओ कि जो एक्सीलरेशन ऑफ एप्पल है वो किस डायरेक्शन में, डाउनवर्ड डायरेक्शन में कि अपवर्ड डायरेक्शन में? डाउनवर्ड डायरेक्शन में, क्यों? क्योंकि अब फॉल हो रहा है। अब ये जो फोर्स है एफ, ये किसके ऊपर लग रहा है? एप्पल के ऊपर लग रहा है। कौन अप्लाई कर रहा है वहां पे? अर्थ सरफेस। ओके, सो अकॉर्डिंग टू द न्यूटन्स थर्ड लॉ, एप्पल के ऊपर फोर्स लग रहा है, सो एप्पल भी फोर्स एक्सर्ट करेगा। ओके, किसके ऊपर? जो उसके ऊपर फोर्स लगा रहा है। सो यहाँ पे कौन फोर्स लगा रहा था? अर्थ। तो एप्पल भी उसके ऊपर फोर्स एक्सर्ट करेगा। अर्थ का यहाँ पे मास कंसीडर करो एम टू और एक्सीलरेशन। ओके, सो यहाँ पे न्यूटन ने कंक्लूड किया दैट इज जो फोर्स वहां पे एक्ट हो रहे हैं वो किसके प्रोपोर्शनल है? मासेस के। ओके, सो यहां से उन्होंने कंक्लूड किया दैट इज फोर्स इज प्रोपोर्शनल टू मासेस, दैट इज प्रोडक्ट ऑफ देयर मासेस, दैट इज एम वन इंटू एम टू। ओके, सो यहाँ पे एप्पल नीचे आया, अर्थ ऊपर क्यों नहीं गया? ठीक है, इसके बारे में हम लोग देखने वाले हैं, क्योंकि जो एप्पल का वेट है वो अर्थ के कंपैरिजन में काफी कम है। ओके, सो वहां पे वेट के डिफरेंस की वजह से जिसका वेट कम होगा वो अट्रैक्ट होगा किसकी तरफ, जिसका वेट ज्यादा होगा। तो वहां पे न्यूटन ने कंक्लूड किया दैट इज फोर्स जो अप्लाई होगा किसी भी दो ऑब्जेक्ट के बीच में, ओके, ये दोनों भी ऑब्जेक्ट मैग्नेटिक रहने दो या नॉन मैग्नेटिक, ओके, मैग्नेटिक भी रहेगा तभी भी, नॉन मैग्नेटिक रहेगा तभी भी, फोर्स अप्लाई होता है हर दो ऑब्जेक्ट के बीच में, दैट इज प्रोपोर्शनल टू देयर प्रोडक्ट ऑफ देयर मासेस। ओके, सो वहां पे उन्होंने एक और चीज कंक्लूड किया कि जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ रहा है वैसे वैसे फोर्स कम लग रहा है। ओके, सो दैट इज व्हाट डज इट मीन दैट F is inversely proportional to distance, okay? So वहाँ पे उन्होंने experiment करके relation बनाया, that is जो force है वो inversely proportional है distance के। क्यों? क्योंकि जैसे-जैसे distance बड़ा हो रहा है force छोटा हो रहा है, okay? So ये उन्होंने वहाँ पे experiment किए, values निकाले, उन values के base पे उन्होंने बताया कि जो d है वो actual में क्या है, d square, okay? So ये सब values हम लोग को कैसे मिलेगी, इसके लिए हम लोग को experiment करना होगा, उसका graph plot करना पड़ेगा। graph plot करने के बाद जो curve बनेगा उस curve को हम लोग match करेंगे, और जिस function के function से वो match होगा उसी function को हम लोग यहाँ पे apply करते हैं। So, इस बेस पे उन्होंने बताया, अब दोनों भी प्रपोज, दोनों भी लेफ्ट हैंड साइड में फोर्स है तो हम राइट हैंड साइड को यहाँ पे इक्वेट करेंगे, एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम वन इंटू एम टू प्रोडक्ट ऑफ देयर मासेस एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डी स्क्वायर एंड दिस इज कॉल्ड एज द यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। मीन्स क्या, उन्होंने यहाँ पे कंक्लूड किया कि अर्थ पे ही नहीं पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में, ओके, पूरे यूनिवर्स में अगर दो दो ऑब्जेक्ट है तो दोनों भी ऑब्जेक्ट एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगी। तो किस फोर्स से अट्रैक्ट करेंगी? जो फोर्स, वो जो फोर्स होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा विद देयर प्रोडक्ट ऑफ देयर मासेस एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस बिटवीन देम। ओके, सो हियर दिस इज द यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। सो रिकैप वन टाइम अगेन, दैट इज यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन tells that if there are two objects in the universe, okay, carries mass m1 and m2, then the force of attraction between them will be directly proportional to their product of their masses and inversely proportional to the square of distance between them, okay? So यहाँ पे हम लोग ने proportionality का, लेकिन जो भी हम लोग यहाँ पे formulas देखते हैं उसमें proportional वाला तो हम लोग ने formula देखा ही नहीं, तो इस proportional के sign को हम लोग को हटाना पड़ेगा। हम लोग ने equal to वाले formulas देखे, so यहाँ पे proportional को हटा करके हम लोग ने equal to अगर रखा तो यहाँ पे हम लोग को कुछ कॉन्स्टेंट रखना पड़ेगा तभी हम लोग यहाँ पे proportionality के sign को हटा सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग कॉन्स्टेंट रख रहे हैं जी, ओके, कैपिटल जी, जी फॉर जिराफ, नो, देयर इज अनदर वैल्यू फॉर जी। ओके, सो हियर वी गॉट द फॉर्मूला दैट इज
F is equal to G M1 M2 by D square. Okay, this is the force by which in the universe two objects attract each other. Okay, a force ke wajah se do object ek dusre se attract hote hain. Okay, so force kya hai? G M1 M2 by D square. Yahan pe new term aaya, that is G. So G kya hai yahan pe? Universal gravitation constant. Okay, so universal G is equal to universal gravitation constant. Okay, so यहाँ पे G constant है, that is universal gravitation constant. G का जो value है वो predefined, that is 6.67 into 10 raised to minus 11. Okay, इसका magnitude हो गया. अगर हम लोग को इसका यूनिट फाइंड आउट करना पड़ेगा कि जी का यूनिट क्या है, चलो यूनिट कैसे फाइंड आउट करते हैं वो देख लेते हैं. सो जी को हम लोग एक साइड रखते हैं. ओके, जी को राइट साइड ही रहने देते हैं और बाकी जितने भी क्वांटिटीज है सबको लेफ्ट साइड लेके आते हैं. सो जी राइट साइड में है. ओके, सो डी स्क्वायर डिवाइड में इस साइड आएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा और एम वन एम टू मल्टीप्लाई में इस साइड आएंगे तो डिवाइड में हो जाएंगे. सो इसी के बेस पे हम लोग को यहाँ पे G का यूनिट फाइंड आउट करना है. चलो बताओ यहाँ पे फोर्स. ओके, दैट इज एम इनटू ए. फोर्स का यूनिट क्या होता है? न्यूटन. सो न्यूटन. अब उसके बाद डी स्क्वायर. डी का मीनिंग क्या है? डिस्टेंस बिटवीन टू ऑब्जेक्ट्स. ओके, डिस्टेंस बिटवीन सेंटर ऑफ टू ऑब्जेक्ट्स. सो डिस्टेंस को हम लोग किस यूनिट में कंसीडर करते हैं? वहां पे डिस्टेंस का यूनिट क्या है? दैट इज मीटर. सो यहाँ पे स्क्वायर है तो क्या लिखेंगे? मीटर स्क्वायर. अभी डिवाइड वाला साइन आ गया, सो यहाँ पे स्लैश करेंगे, क्या लिखा उसको रीड करेंगे, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर या अपॉन. ओके, सो एम वन एम टू दो मासेस है जो मल्टीप्लाई में. ओके, सो मास का यूनिट क्या होता है? केजी. ओके, सो केजी इंटू केजी, केजी इंटू केजी, केजी स्क्वायर. सो न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर. सो ये यूनिट हो गया. एग्जाम में हम लोग इसके ऊपर एमसीक्यूज आते हैं, दैट इज व्हाट इज द वैल्यू ऑफ इन मैग्नीट्यूड जी. ओके, सो वी हैव टू राइट दैट 6.67 इनटू 10 रेस टू माइनस 11. ओके, यूनिट भी पूछते हैं तो अगर यूनिट बाय चांस हम लोग को नहीं याद रहता तो हम लोग यहाँ से डिराइव कर सकते हैं. ओके, इस फॉर्मूला से. सो दिस फॉर्मूला इज वेरी इंपॉर्टेंट है, हम लोग को याद रखना है. इस फॉर्मूला से हम लोग यूनिट डिराइव कर सकते हैं. यूनिट क्या है यहाँ पे? न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर. सो दिस इज The universal law of gravitation. एक बार और देखते हैं. So universal law of gravitation क्या बोलता है? Universe में, पूरे universe में दो चीजें, okay, दो object हैं अगर, तो दोनों भी object एक दूसरे से attract होंगे. कौन से force से? उस force से जो proportional होगा. किसके proportional होगा? Product of their masses. And inversely proportional होगा distance between their centers, means का distance between two objects. Okay, so इस force से हर object एक दूसरे से attract होंगे. So अगर ये object earth पे रहने दो या earth के बाहर, जो अगर वो earth पे object है तो normally हम लोग उसको object ही बोलेंगे. अगर earth के बाहर अगर वो object है जहां पे हम लोग use कर रहे हैं gravitation law, so उस object को हम लोग बोलेंगे celestial object. Okay, so जो object earth के बाहर होते हैं उसको हम लोग celestial object बोलेंगे. So, यहाँ पे F is equal to G M1 M2 by D square. इसी के ऊपर हम लोग फिर से वाला एग्जाम्पल देखते हैं. जब वो एप्पल एप्पल ट्री से और न्यूटन सर के ऊपर फॉल हुआ था. ओके, सो यहाँ पे वो जो एप्पल है वो नीचे की तरफ भी क्यों फॉल हुआ, अर्थ ऊपर की तरफ क्यों नहीं गया? ओके, मींस क्या, जैसा अगर मैंने इस ऑब्जेक्ट को ऊपर फेंका तो नीचे की तरफ भी क्यों आया? ऐसा क्यों नहीं हुआ कि अर्थ भी ऊपर चला गया इस ऑब्जेक्ट से चिपक गया? ओके, अभी ये क्या है यहाँ पे, अगर कंसीडर करो ये यहाँ पे अभी रेस्ट में, मींस क्या सरफेस के ऊपर, जब मैं इसको ऊपर फेंकता हूँ तो फिर से नीचे आ जाता है. मोशन कौन कर रहा है यहाँ पे? ये ऑब्जेक्ट अर्थ क्यों नहीं कर रहा है? वो वहां पे किसके ऊपर डिपेंड करता है? एम वन एम टू के ऊपर. जिसका मास ज्यादा होगा वो मूव नहीं करेगा. कौन मूव करेगा वहां पे? कौन अट्रैक्ट होगा? जिसका मास कम होगा. ओके, एप्पल का मास अर्थ से कंपेयर ही नहीं कर सकते, एकदम नेग्लेक्ट हो जाएगा उसका मास. सो इसीलिए एप्पल अर्थ की तरफ अट्रैक्ट हुआ. ओके, सो अगर हम लोग यूनिवर्स में देखें अपने सोलर सिस्टम में, ओके, सो वहां पे जितने भी प्लैनेट्स हैं अपने सोलर सिस्टम में वो सब प्लैनेट्स कहां किसके अलोंग में रिवॉल्व करते हैं, रिवोल्यूशन करते हैं? सन के अलोंग में.
सन क्यों नहीं करता है? सभी प्लैनेट्स के रिस्पेक्ट में मोशन, सन वहां पे स्टे है और जितने भी प्लैनेट्स हैं सब उसके अराउंड क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, रिवॉल्यूशन कर रहे हैं। सन क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि सन का मास बाकी सब प्लैनेट के मास से ज्यादा है। अगर कोई ऐसा प्लैनेट आ जाए वहां पे कि जिसका मास सन के मास से ज्यादा हो जाए तो सन उसके अराउंड घूमने लगेगा। ओके, सो सन क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि सन का मास बाकी सब प्लैनेट से बहुत ज्यादा है। ओके, कंपेयर करेंगे लैग टाइम्स, ओके, 10 लैग टाइम्स, करोड़ टाइम्स, कितने टाइम्स ज्यादा है बाकी सब प्लैनेट से, इसीलिए सारे प्लैनेट सन के अराउंड में रिवॉल्व करते हैं। ओके, तो यहां से एक चीज कंक्लूड करना है, दैट इज अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है अर्थ के ऊपर या यूनिवर्स में कहीं पे भी, सो ऑफ दो ऑब्जेक्ट के बीच में फोर्स अप्लाई होगा, वो फोर्स किसके प्रोपोर्शनल होगा, प्रोडक्ट ऑफ देयर मासेस, एंड किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा, स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस बिटवीन देम। ओके, सो एक चीज याद रखना है, और कौन किसकी तरफ मूव करेगा, जो हल्का होगा वो भारी की तरफ मूव करेगा, जैसा हम लोग टग ऑफ वॉर में देखते हैं। ओके, टग ऑफ वॉर में कौन सी टीम जीतती है, कौन सी टीम पुल कर पाती है, जिस टीम, जो टीम ज्यादा फोर्स लगाती है, मींस क्या, अगर वहां पे भारी और हल्के की बात करें तो जो ज्यादा फोर्स लगा रही है भारी, जो कम फोर्स लगा रहा है हल्का, तो हल्का वाला भारी की तरफ आ जाएगा। ओके, सो अगर यहाँ पे डिस्टेंस वाला अगर हम लोग केस देखें, डिस्टेंस इनवर्सली क्यों होता है, अगर हम लोग इसको अगर हम लोग अगर देखें मैग्नेट से जोड़ करके देखें, अगर इसको ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, सो मैग्नेट के अंदर हम लोग ने देखा है कि जब मैग्नेट नजदीक में होते हैं तो ज्यादा फोर्स अप्लाई होते हैं, अगर दो हम मैग्नेट को हमने कंसीडर किया है। ओके, तो जब हम लोग उनको नजदीक ले जाते हैं तो ज्यादा फोर्स अप्लाई होता है वहां पे। ओके, ज्यादा फोर्स से वो एक दूसरे को पुल करते हैं, जब हम लोग दूर लेके जाते हैं मैग्नेट को तो धीरे धीरे फोर्स कम होता रहता है। ओके, सो ये क्यों कम होता है, क्योंकि डिस्टेंस इंक्रीज हो रहा है। ओके, मींस क्या, जो फोर्स है वो डिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, जब ए बढ़ेगा ए कम होगा, ए कम होगा ए बढ़ेगा। ओके, सो यहाँ पे इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, सो ग्राफ के बेस पे हम लोग ने बनाया कि जो डी स्क्वायर है, यहाँ पे जो वैल्यू आएगा जो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है डी का, वो क्या होगा, डी स्क्वायर। जी, यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट जिसका वैल्यू प्रीडिफाइंड है 6.67 × 10⁻¹¹ यूनिट, अगर नहीं याद है हम लोग को, दैट इज न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर, अगर नहीं याद आ रही है तब क्या करना है, यहाँ पे जो फॉर्मूला है इसके अंदर मैनिपुलेट करके हम लोग यूनिट फाइंड आउट कर सकते हैं, जो हम लोग ने यहाँ पे देखा। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं अगेन स्टार्टिंग में, कैन यू रिकॉल के दैट इज व्हाट टाइप ऑफ फोर्सेस आर यू फैमिलियर विद, हम लोग कौन से टाइप्स के फोर्सेस से फैमिलियर है, 8th स्टैंडर्ड हम लोगों ने देखा था डिफरेंट टाइप्स ऑफ फोर्सेस के, फोर्स एंड प्रेशर चैप्टर में, वहां पे फोर्सेस के बेसिकली टू टाइप्स हैं, फर्स्ट वन इज कॉन्टेक्ट फोर्स एंड सेकेंड वन इज नॉन कॉन्टेक्ट फोर्स। सो कॉन्टेक्ट फोर्स में बहुत सारे फोर्स हैं, जो उसमें से कुछ फोर्सेस, ओके, गिने चुने फोर्स हम लोग ने देखे। नॉन कॉन्टेक्ट फोर्स में भी बहुत सारे फोर्स हैं, जिसमें से दो तीन फोर्सेस हम लोग ने देखे थे। अगर एक दो दो तीन कुछ फोर्सेस की अगर बात करें कॉन्टेक्ट फोर्स में, तो कौन से थे, सबसे पहला अप्लाइड फोर्स, ओके, स्प्रिंग फोर्स, नॉर्मल फोर्स, ओके, फ्रिक्शन फोर्स, ये सब क्या थे, ड्रैग फोर्स, ये सब क्या थे, कॉन्टेक्ट फोर्स के एग्जाम्पल थे। नॉन कॉन्टेक्ट फोर्स की बात करें तो हम लोग ने कौन कौन से फोर्स देखे नॉन कॉन्टेक्ट फोर्स में, ग्रेविटेशनल फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, और क्या बस इतने ही फोर्स है पूरे यूनिवर्स में, देयर आर बहुत सारे फोर्सेस है वहां पे, आप कंसीडर करें न्यूक्लियर फोर्स, वैन डर वाल फोर्स, वीक फोर्स, स्ट्रॉन्ग फोर्स, ओके, सो ऐसे ऐसे वहां पे बहुत सारे फोर्सेस है। सो वहां पे हम लोग केवल इन्हीं फोर्सेस से फैमिलियर है, जो हम लोग को लिख देना वहां पे। फिर उसके बाद व्हाट डू यू नो अबाउट द ग्रेविटेशनल फोर्स, तो अभी हम लोगों ने पूरा उसके बारे में देखा। अब यहाँ पे एक केस, यहाँ पे और भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, ओके, इन क्वेश्चंस को देखते हैं। क्वेश्चन आएगा कि दो ऑब्जेक्ट के बीच में फोर्स तो ये वाला अप्लाई हो रहा है, दैट इज जी एम वन एम टू बाई डी स्क्वायर, अगर किसी एक ऑब्जेक्ट का मास डबल हो जाए, मीन्स कि अगर हम लोग कंसिडर करें कि वो जो एप्पल है उसका मास था पहले 50 ग्राम, अभी हो गया 100 ग्राम, मीन्स क्या, मास डबल हो गया। सो पहले M1 था, अभी क्या हो गया 2M1, ओके, सो पहले M1 था, अब क्या हो गया 2M1, तो फोर्स में क्या चेंज होगा, क्वेश्चन समझ में आया, क्या क्वेश्चन है, इफ मास ऑफ एन ऑब्जेक्ट गेट्स डबल, सो व्हाट विल बी द चेंज इन फोर्स, ओके, फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन। सो यहां पे वैल्यू पुट कर देते हैं, फोर एफ इज इक्वल टू जी इंटू एम वन, एम वन की प्लेस पे क्या लिखना है 2M1 into M2 by
d square. Okay, so f is equal to 2 g m1 into m2 by d square. So यहां पे जो वैल्यू आई f की वो पहले वाले के कंपैरिजन में क्या दिख रही है, डबल दिख रही है. तो यहां से एक चीज कंप्लीट हो गया, if mass of any object gets double then the force of attraction will be double. Okay, so अब दूसरा क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन यहां पे अगर हम लोग देखें, पहले वाले केस में हमने मास डबल किया, अब सेकंड वाले केस में हम लोग क्या डबल करते हैं, डिस्टेंस. ओके, पहले दो ऑब्जेक्ट है यहां पे है. ओके, सो अब इनके बीच का डिस्टेंस समझ लो 5 मीटर है. अब मैं इन दोनों के बीच का डिस्टेंस इंक्रीज कर दे रहा हूं, दैट इज 10 मीटर. मींस क्या, डिस्टेंस डबल हो गया, तो फोर्स ऑफ ग्रेविटी, फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन के ऊपर क्या चेंज होगा उसको देख लेते हैं. सो पहले जो डी था, ओके, सो अभी जो डी, अगर डी की बात करें, जो पहले डी था और डी था, अभी डी क्या हो गया, 2d हो गया. ओके, सो चलो एफ यहां पे देखते हैं, एफ के अंदर क्या चेंज आएगा, फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन है, सारी वैल्यूज एज इट इज कॉपी कर देना है, बस किसके प्लेस पे, डी के प्लेस पे 2d प्लेस करना है. सो एफ इज इक्वल टू जी एम वन एम टू बाय डी स्क्वायर, फॉर्मूला था डी के प्लेस पे क्या है, 2d स्क्वायर. सो एफ इज इक्वल टू जी, ओके, एम वन एम टू बाय, यहां पे 2d स्क्वायर ऐसे आ जाएंगे. सो 2 का स्क्वायर 4 एंड d स्क्वायर रिमेन एज इट इज. अगर हम लोग इसको और सिंपलीफाइड करें यहां पे, सो यहां पे क्या दिख रहा है हम लोग को, f इज इक्वल टू ये जो 4 है इसको हम लोग अलग करते हैं. ओके, किस लिए अलग करेंगे, इससे कंपैरिजन करने के लिए, 1/4 g m1 m2 बाय d स्क्वायर. ओके, यहां से मैंने 4 को बाहर ले लिया अलग से. सो अब उस वाले फॉर्मूले को, इस वाले फॉर्मूले को देखने से क्या पता चल रहा है कि जो पहले वाला फोर्स था ये था, अब जो न्यू फोर्स आया डिस्टेंस डबल करने पे ए आया. तो मींस क्या, इफ डिस्टेंस बिटवीन टू ऑब्जेक्ट्स गेट्स डबल देन फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन विल बी 1/4. ओके, सो क्या याद रखना है हम लोग को यहां पे, अगर याद भी नहीं है तो हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं. एग्जाम में 2 मार्क्स के लिए क्वेश्चन आ सकते हैं. क्या क्वेश्चन आएगा, इफ mass of an object gets doubled then what will be the change in force of gravitation. So हम लोग ऐसे कैलकुलेट करके वहां पे दिखा दें, तो हम लोग को लास्ट फाइनल आंसर में क्या लिखना पड़ेगा, if mass of an object is doubled then the force of gravitation will also be doubled. Okay, so second question क्या है यहां पे, if distance between two objects gets doubled then what will be the change in force of gravitation. So क्या बोलेंगे हम लोग यहां पे, if the distance between two object gets double then the force of gravitation will be 1/4. Okay, 1/4 of its initial force of gravitation. So yahan se hum log ne conclude kiya. So here we completed about force of gravitation. In next lecture we will see the next topic. Okay, so aaj ke liye ye jitne bhi hai isko ek baar revise karna hai, and again if you have any difficulty then you can ask me. Okay, thank you.